नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार आज बात करूंगा सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल की, जो कि सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के 22 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक रिटन एग्ज़ाम है। और रिटन एग्ज़ाम के बाद होगा आपका स्किल टेस्ट कंप्यूटर टाइपिंग। तो कंप्यूटर टाइपिंग की तैयारी कैसे करें इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि मैं खुद सन 2016 में जो सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल की जो वैकेंसी आई थी उसमें कंप्यूटर टाइपिंग दे चुका हूँ और उसमें मैं फेल हो चुका था। और किस कारणवश हुआ मैं आपको बताऊंगा। देखिए, मेरी टाइपिंग भी कम नहीं है। अब भी मैं 55 वर्ड पर मिनट निकाल लेता हूँ। और जब मेरी आ रही थी 42 के समथिंग। देखिए, ये रहा मेरा पहले फिजिकल था पिछली बार, तो फिजिकल मैंने 20/7 सन 2016 में दिया। और उसके बाद दिया मैंने रिटन एग्ज़ाम दिया मैंने 23 तारीख 10वां महीना सन 2016। और उसके बाद हुआ मेरा स्किल टेस्ट कंप्यूटर टाइपिंग। मैंने इंग्लिश की टाइपिंग की थी 35 बार पर मिनट। और किसके कारण मैं फेल हुआ मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, मेरा 21/7 सन 2017 में स्किल टेस्ट था और मैं कई महीनों से टाइपिंग कर रहा था। और मैंने सॉफ्टवेयर भी की और जो अखबार और बुक हैं उनसे टाइप कर मैंने लैपटॉप पे लिखा भी था। पर मुझ पे क्या गलती हुई, वहाँ पर जाने के बाद आपको समझाया जाता है कि कैसे कैसे आपको टाइपिंग करनी है, कितनी एक्यूरेसी है और क्या क्या होने वाला है। तो वहाँ पर जाने के बाद 50 बंदे हम सिस्टम पे बैठाए 50 बंदे हम सिस्टम पे बैठाए। और सिस्टम पे बैठाने के बाद हमको 5 मिनट प्रैक्टिस करने के लिए दिया। 5 मिनट प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद हमको 3 पेज दिए, उसमें 300 वर्ड टाइप थे और हमको 350 वर्ड टाइप करने थे 10 मिनट में। तो 10 मिनट में आपकी एक्यूरेसी कम से कम 95% होनी चाहिए। जहाँ 45 वर्ड मिनट लगा रो या 35 पर मिनट या 50 पर मिनट, उन्हें एक्यूरेसी 95% चाहिए। और एक मेन फंडा था इसमें कि जो आपने टाइप कर दिया उसे आप सही नहीं कर सकते। आपने स्पेस का बटन दबा दिया तो आप बैक नहीं आ सकते। जैसे आपने अमित लिखा और आई की जगह आपने बी कर दिया और टी, अगर आपने स्पेस दे दिया तो आप इसे सही नहीं कर सकते। अगर आपको मालूम पड़ गया कि मैंने आई की जगह बी दबा दिया और टी से पहले आपने सही कर दिया तो आप सही कर सकते हो। इसी कारण मैं वहाँ फेल हो गया टाइपिंग में। मैंने 350 वर्ड टाइप भी कर दिए थे, पर वहाँ फिर एक्यूरेसी मेरी आई थी 88 पर मिनट, 88% मेरी एक्यूरेसी थी। मैंने 100 में से 88 वर्ड टाइप सही किए थे और 12 मुझ पर गलत हो गए, तो इसलिए मैं एक्यूरेसी में भी फेल हो गया। तो आप इसी प्रकार तैयारी करिए जो मैंने बताया है। पेज पैसे वहाँ पर पेज पैसे तैयारी करवाते हैं, पेज दे दिए जाएंगे और एक उस पर आपको टाइप करना होगा। यूँ नहीं कि सॉफ्टवेयर पे आपको डिस्प्ले पर ही दिख रहा होगा सब कुछ। असम राइफल की तैयार नहीं है, इस पर आपको पेज दे दिए जाएंगे जब टाइप आपको करना पड़ेगा। इसी कारण मैं फेल हो गया था। जब सोशल मीडिया इतनी वो नहीं थी, मोबाइल आया है जब से सबको जानकारी घर पे मिल जाती है। जब मेरे पास जानकारी नहीं थी, मैंने खुद वहाँ पर जाकर एक्सपीरियंस जो होता है वो लिया। अब तो आपको घर बैठे जानकारी मिल जाती है सब कुछ। यही था मेरा बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।